आफ्टर अमेजिंग फैक्ट्स। फैक्ट नंबर 10, क्या आपको पता है पूरी दुनिया में हर 1 मिनट में 7 लोगों की मौत सिर्फ स्मोकिंग करने की वजह से होती है। फैक्ट नंबर 9, नेपाल एक ऐसा देश है जहां दीपावली पर यमराज की पूजा करी जाती है। नंबर 8, आपको जानकर हैरानी होगी कि एक एरोप्लेन उड़ने के दौरान 1 सेकंड में 4 लीटर और 1 मिनट में लगभग 240 लीटर फ्यूल खा जाता है। फैक्ट नंबर 7, ये फुटबॉल दुनिया की सबसे पहली फुटबॉल मानी जाती है। फैक्ट नंबर 6, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि सोते वक्त हमें किसी भी तरह की गंध महसूस नहीं होती है। फैक्ट नंबर 5, गॉब्लिन शार्क दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क मानी जाती है। फैक्ट नंबर 4, ये एक व्हाइट रेनबो है जो कि बर्फीली जगहों पर दिखाई देता है। फैक्ट नंबर 3, स्नेक लैडर यानी सांप सीढ़ी का खेल दुनिया में सबसे पहले भारत में ही शुरू हुआ था। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है ऑक्टोपस के इतने सारे हाथों में से अगर एक भी हाथ कट जाए तो वो वापस निकल आता है। फैक्ट नंबर 1, पोलैंड में मौजूद क्रुक्ड फॉरेस्ट एक रहस्यमयी जंगल है क्योंकि इस जंगल में मौजूद सभी पेड़ 90 डिग्री तक मुड़े हुए हैं। तो ये थी वीडियो, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।